नमस्कार, आप देख रहे हैं LNB न्यूज, लाइव न्यूज ऑफ बिहार। नालंदा, बिहार के पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में पासिंग आउट परेड हो रही है, जिसमें 2023 बैच के 1218 नए सब इंस्पेक्टरों ने ट्रेनिंग पूरी की है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सलामी लेंगे। ट्रेनी में पुरुष, महिलाएं, ट्रांसजेंडर, रंगरूट और स्पोर्ट्स कोटे से चुने गए लोग शामिल हैं, जिन्हें साइबर क्राइम, आधुनिक हथियारों, रणनीति और फिजिकल फिटनेस में ट्रेनिंग दी गई है। अपने आप में ही अनूठा है। आगे बढ़ते हुए भी इसी संकल्प को दोहरा रहे हैं। बिहार राज्य की शान में जान हमेशा बची है। प्रशिक्षक